मैं देखता हूँ। ये बालक का आत्मा प्राण को कोने हत्या किया है। मैं ऐसा तपस्वी हूँ भगवान का, हमें इतना कृपा किए हैं, जो मैं कह देता हूँ वो हो जाता है। ये बालक का आत्मा यानी कि प्राण मैं ये फूल में समाहित कर रहा हूँ। किसी संसार का इंसान देखेगा तो ललायित होगा। जो पतिव्रता नारी होगी ये फूल जो तोड़ेगा पतिव्रता छोड़ करके किसी से नहीं टूटेगा, ना किसी से हाथ आएगा। और जब पतिव्रता छुएगा फूल को तो ये लड़का जीवित हो जाएगा। मैं अपना कुटिया जा रहा हूं। शिव नारायण नारायण हेलो जुल्म से महाराज आज पूर्णिमास का दिन है। मैं गंगा स्नान करके आया हूँ। जाकर अपने बगीचा से कुछ फूल तोड़कर मुझे ला दो और मैं बाबा शिव मंदिर में पूजा करने के लिए जाऊंगा। महाराज अपना जो फूल की बगीचा है ना जाने कई दिनों से उसमें फूल नहीं खिलता है। महाराज ठीक है, आपके आदेश के अनुकूल मैं जाता हूँ और जो भी फूल मिल जाए मैं आपकी पूजा करने के लिए मैं फूल तोड़ कर अवश्य ले जाऊंगा। ठीक है। आ
अच्छी अच्छी तरह अच्छी अच्छी मैं फूल अपने बगीचा जाकर के मैं तोड़ के लाऊंगा। ठीक है जुलूसी आहो झूमिए यही चली है राजा जी मैं महाराज के लिए जब मैं इस बगीचा आया करता था फूल तोड़ने के लिए तो इतना फूल जगमगाते हुए मैं कभी नहीं देखता था। आज भोले बाबा की कृपा है जो ना जाने आज ही मेरे राजा साहब की बगीचा में तरह तरह के फूल खिला है जो आज ये जुल्मी सिपाही महाराज के लिए सुंदर सुंदर फूल तोड़ करके महाराज के पास ले जाऊंगा तो महाराज उस पर बहुत खुश होंगे। ये फूल मुझे देख करके आज मैं इतना खुश हूँ जो मैं इस बगीचा आया करता था मैं इतना नहीं कभी खुश था, आज मैं उतना खुश हूँ। आज मैं राजा साहब के लिए मैं ये फूल अवश्य में तोड़ के ले जाऊंगा। आता फूल
ये फूल से हंसी ऐसा चमत्कार जो मैं महाराज के लिए फूल तोड़ने के लिए बगीचा आया करता था, तो ऐसा चमत्कार मैं कभी नहीं देखा था जो आज ना जाने इस फूल से हंसी आ रहा है। और मैं फूल तोड़ने के लिए जाता हूँ तो ना जाने वो आकाश में मेरा जाता है। चलो मैं एक दो बार में प्रयास करता हूँ। शाबाश विधाता, जो जब मैं ये बगीचा आया करता था तो मैं फूल तोड़ने के लिए मैं चाहता था, मैं वो फूल तोड़ में ले जाता था और ना जाने मुझसे ये फूल टूट नहीं रहा है और मैं तोड़ने के लिए जाता हूँ तो ना जाने ये आकाश मार्ग हो जाता। ये खबर इससे पहले महाराज में खबर पहुंचाता हूँ। ना जाने ऐसे चमत्कार मैं इस बगीचा में कभी नहीं देखा करता था, जो आज मुझे देखने के लिए मिल रहा है। जाकर के समय ही खबर मैं महाराज सोना सिंह के लिए पहुंचाता हूँ। तो मेरे लिए बगीचा से फूल तोड़ के ले आया है। महाराज आज मैं क्या कहूँ, आज मैं बगीचा आपके लिए मैं फूल तोड़ने के लिए गया था, जो ना जाने इतना जगमगाते हुए मैं फूल मैं कभी इस बगीचा में नहीं देखा करता था, जो आज मैं जो गया ना ये अपना बगीचा फूल की, ना जाने ये बहुत हरा भरा, कितनी पशु पक्षी चिचिहा रहता और ना जाने उस बगीचा स्वर्ग बन गया था, तरह तरह के फूल खिला था। मैंने सोचा महाराज के लिए मैं ये फूल तोड़ के ले जाता हूँ तो राजा ने आज मेरे महाराज बहुत खुश होंगे और बाबा भोले को पूजा करने के लिए जाएंगे तो बाबा भोले भी खुश होंगे। हे महाराज ना जाने मैं जब वो अच्छी में फूल तोड़ने के लिए मैं फूल की नजदीक गया तो ना जाने जैसे मैं उस फूल को तोड़ने के लिए कहा ना जाने वो फूल आकाश मार्ग के चला गया। हाँ महाराज मार्ग चला गया। हे महाराज मैं लाख प्रयास किया फिर भी मुझसे वो फूल नहीं टूट पाया। हे महाराज चलिए स्वयं अपने हाथों से फूल तोड़ने के लिए चले और तो एक काम करो महाराज। हाँ महाराज साफ साफ बतलाओ फूल आकाश से लग गया। हाँ महाराज और क्या हुआ? हे महाराज उस फूल से हंसी आ रहा था और गुनगुनाती हुई आवाज भी आ रहा था, वो फूल से आवाज ही आ रहा था, चारों दुष्ट पापी जुल्मी तू लाख भी कोशिश कर लो परंतु ये फूल तुम्हारे हाथ से टूटने वाला नहीं। हचकित हो गया जो
आश्चर्य की बात है। ऐसा करो चूड़ी सिंह, 6 महारानिया का रात दरबार से बुलाकर मेरे साथ बगीचा चलने के लिए कहो। ठीक है महाराज। 6 महारानी से आग्रह है जो स्वामी जी वक्त में राज दरबार में हाजिर हुआ जाए। देखो महारानी, खुश रहो महारानी, खुश रहो। देखो आज तुम 6 महारानियां मेरे साथ बगीचा चलो। आश्चर्य की बात यह है कि जब चूड़ी सिंह उस बगीचा से फूल तोड़ने के लिए गया तो देखा कि प्रतिदिन वह बगीचा सूखा हुआ पड़ा था, लेकिन अचानक उसमें जगमगाया हुआ सुंदर सुंदर फूल खिला है। वह फूल तोड़ने की कोशिश किया तो फूल टूटा नहीं, आकाश चला गया। उसकी डाली और पत्ती आकाश जाकर आवाज लगाया और जोर जोर से हंसा। महारानी आज चले तुम मेरे साथ, और किसी भी महारानी के हाथों से वो फूल टूट जाए तो मैं पूजा कर लूंगा। स्वामी उससे नहीं टूटेगा फूल, आवाज टूटेगा, सही आवाज टूटेगा। चलो मेरे साथ बगीचा चलो। वो हरा भरा सुंदर फूल दिखाई पड़ता है। इसकी एक खूबसूरत दिल को मोह लिया। जाकर तुम अपने हाथों से वो फूल तोड़ के मुझे दे दो, मैं जाकर पूजा कर लूंगा। स्वामी ये बहुत सुंदर फूल है, जल्दी से जाकर तोड़ो।
क्या हुआ राजा साहब? बताओ। ये फूल तो बोल रहे हैं। ये फूल बोल रहा है? हाँ। क्या बोला? कह रहा मैं नहीं आऊंगा, मैं नहीं आऊंगा। हाँ। महारानी, यही तो आश्चर्य की बात है। मुझे भी आश्चर्य हो रहा है, आखिर फूल की आवाज इतना ऐसी घबराने वाली आवाज क्यों आती है? तुमसे फूल नहीं टूटा, मैं अब दूसरी महारानी को फूल तोड़ने की आदेश देता हूं। तोड़ लोगे तो जल्दी से कोशिश करो। मालिक ई सती बरदा नारी छछनी हिनका सब टूट जते एकदा यार तोड़े दो। जा, तुम तो लंबी चौड़ी भी हो, मोटी तगड़ी भी ऊपर भी चला जाएगा तो तोड़ लोगे। हाँ, जाके तोड़ो। दोनों तो नहीं टूटेगा तुमसे। स्वामी, नहीं टूटा। महारानी, घबराने की कोई बात नहीं है। हो सकता है तुमसे नहीं तो 5 महारानियां अभी बची है, किसी एक में से भी टूट जाएगा। टूटा नहीं टूटा तो टूटे। महारानी, जाकर वो जो फूल दिखाई पड़ता है, हाँ महाराज, फूल तोड़ के मुझे दो। ठीक है महाराज, जा रहे हैं। मंजली माँ, मैं तुमसे टूटने वाला नहीं हूँ, क्योंकि तुम मेरे दुश्मन हो। क्या? सुनो, तुमसे फूल नहीं टूटा? नहीं महाराज। क्यों नहीं टूटा? मैं तोड़ने गए, ऐसे तोड़े महाराज तो ऊपर चला गया। ऊपर चला गया महाराज। खैर कोई बात नहीं। मालिक कत्ता नंबर तो ताइयो दिनो दिन छोटे हो। महारानी जी महाराज, तुम जाकर अब फूल तोड़ के मुझे दे दो। अरे तोड़ के नहीं आई? हाँ जी महाराज। संजली माँ, मैं तुमसे टूटने वाला नहीं हूँ, क्योंकि मेरा दुश्मन तुम लोग हो। कहाँ फूल तुम्हारे आंचल में? तुम्हें लगा कि मैं तोड़ लूंगा, लेकिन वो सामने देखो, वो फूल कितना सुंदर खिला हुआ है। महारानी, हाँ महाराज, तुम अवश्य तोड़ लोगे। अरे जल्दी से, वो फूल मेरा दिल को मोह लिया है, जल्दी से वो फूल तोड़ के मुझे दो। मैं कहता हूँ तुम लोग से मैं नहीं टूटूंगा, नहीं टूटूंगा, नहीं टूटूंगा। महाराज जी, हाँ महाराज, हमसे भी फूल नहीं टूटा महाराज। वो तोड़ना चाहिए, लेकिन फूल ऊपर चला गया महाराज। ऊपर चला गया? हाँ, यही बात तो सब महारानी कहती है कि मुझसे फूल नहीं टूटा, आकाश उसका डाली और पाती चल जाता है, मैं पहुंच नहीं पाता हूँ, मेरा हाथ नहीं पहुंच पाता है। महारानी, तुम जाकर तोड़ के लाओ मेरा फूल। मैं तो तोड़ के ही लाऊं। आवाज तोड़ लोगी, जा तोड़ के दो। मैं तुम लोग से कभी नहीं टूट सकता हूँ। सुनिए महाराज, तोड़ के ले आई हो? हाँ मैं तोड़ के लिए आई। तो दो मेरे हाथों में। कहाँ? सामने देखो, वो फूल खिला हुआ है। नहीं टूटा महाराज। तुमसे भी नहीं टूटा ना? चलो बैठो। महारानी, हाँ महाराज,
तुमसे तो आवाज टूट जाएगा क्योंकि तुम पतिव्रता कहलाती हो। जाओ वो फूल तोड़ के मुझे दे दो। ठीक है महाराज। मैं दिल्ली जब मैं कह छतनी के खूब प्यारा छतनी खूब एकदम तो है सुते छी दूरा पर हमें दोनों मगी मर्दवा घर में सुते छी। ई बात ठीक है कहै छी। बाबा के 12 बजे रात तक रोज दिन तेल लगबै छै नहीं 24 घंटा पूछ ले। मालिक जनु तेल लगल रहे छै हाथ में तेलो लगे रहे। चाहे जैसा भी हो उसे कहो फूल तोड़ कर देगी। जाओ महारानी जल्दी से दो। ठीक है महाराज। ये लीजिए महाराज। अच्छा दिखाओ कहाँ है तुम्हारे आंचल में फूल है? देख लो दीदी कहियो हमें अता पति वार्ता नारी छै तैयो नहीं टूटले। नहीं टूटा महाराज। नहीं टूटा। चल सभी महारानी हेलो जुल्म सिंह। छह महारानियों से किसी से भी वो फूल नहीं टूटा। मैं जरा कोशिश करता हूँ मेरे हाथों फूल टूटे और फिर मैं पूजा करने के लिए जाऊंगा। महाराज अगर वो किसी भी माल के जहां से फूल नहीं टूटा है तो आप एक बार खुद जाकर के फूल तोड़ने का प्रयास किया जाए। आखिर ऐसी आवाज जुल्म से। हाँ हाँ महाराज। ये फूल जब मैं तोड़ने के लिए गया तो आकाश में इसकी डाल और बात चला गया। इससे हंसने की आवाज आती है। महाराज जिस प्रकार आपके साथ ये फूल को देख रहे जो न जाने अपने डाल बात के समेत आकाश से मार की ओर चला जाता है उसी प्रकार मेरे भी साथ ऐसा ही हुआ था। हे महाराज और ये फूल से हंसी भी आ रहा है और कुछ बात नहीं कुछ उस फूल से आवाज आ रहा है महाराज। जुल्म से। हाँ हाँ हाँ। जब ये फूल तोड़ने के लिए छह महारानी गई तो बड़ी महारानी जिसने फूल को तोड़ रही थी उसने क्या कुछ बोला फूल को नहीं सुना? महाराज उस टाइम थोड़ा मैं अंदर चला गया था। मैं ये फूल से आवाज आ रही थी कि हे परी मां मैं तुमसे टूटने वाला नहीं हूं क्योंकि तुम दुष्ट हो, तुम मेरा दुश्मन हो। जुल्म से।
हाँ हाँ महाराज। मुझे जो शक होता है इस फूल के ऊपर, इसलिए एक बार मेरा विचार है कि जिस जुल्म से हाँ हाँ महाराज। देखो इस समय फूल की डाली कितनी नीची है। हाँ हाँ महाराज। चलो मैं एक बार कोशिश करता हूँ। पिताजी महाराज आप लोग से टूटने वाला नहीं हो। क्या? क्योंकि मेरी माँ जंगले में दर बदर की ठोकरी खा रही है। तोड़ने के लिए आएगी, मैं उसी से टूटूंगी। ऐसी चौंकाने वाली बात ये फूल बोलता है कि मेरी माँ बन में ठोकर खाती है। जब तक मेरी माँ नहीं आ जाती है तब तक मैं टूट नहीं सकता। मुझे कुछ इस फूल के ऊपर संदेह आता है। जुल्म से हाँ हाँ महाराज। आखिर मैंने अपने घर से छोटी महारानी को बेघर कर दिया है। हाँ हाँ। जिस महारानी को मैंने कौवा बोल बचपन में और भाई का हाथ डल के कौवा हटने के लिए भेज दिया, हो सकता है वो महारानी अगर आ जाए तो ये फूल टूट जाएगा। हे महाराज, अगर जो आपके आदेश है, आपकी आज्ञा हो, तो ये जुल्मी उस छोटे माल के पास जाकर के मैं बुलाने की मैं अपनी प्रयास जाओ जुल्मी से छोटी महारानी जहां भी मिले उसे ढूंढकर और इस बगीचा तक लाना है तुम्हें। ठीक है महाराज, ठीक है मैं जा रहा हूँ और छोटी माल के साथ पास जाकर मैं उसे अपने साथ लाऊंगा और बगीचा जाकर तो उसे धूप करवाऊंगा। देखा जाए सज्जनों, अही जुल्मी उस छोटी महारानी को आज घनाबान जंगल में छोड़ने के लिए गया था और एक वृक्ष के ऊपर एक दही की हांडी टांग दिया गया था। जो छोटी महारानी को कहा गया था जो इससे दही की हांडी पर एक भी कौवे नहीं बैठना चाहिए। आज